हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। मैं हूं निखिल और अभी बज रहे हैं सुबह के 7 और हम हैं हरिद्वार में। हमारा प्लान है अभी गंगा घाट जाने का, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। सो लेट्स गो। सो ये है गंगा घाट। सो हम सब है अभी गंगा घाट में और हम सब पी रहे हैं नींबू पानी। कैसा लग रहा है? पेट साफ हो रही है। पेट बहुत सफा दिक्कत है। दफा। एक भैया एक और। इसके बाद हम सब जाएंगे ऋषिकेश। वहाँ पे होगा बहुत ही सारा फन एक्टिविटीज। हम लोग ऋषिकेश में क्या क्या करने वाले हैं राहुल? एंड सबसे पहली बात की जो टेंट प्रोवाइड कराया जाएगा, जिस टेंट पे हम लोग को रहना है, खाना है, सोना है, और वो खुली आसमान के नीचे रहेगा। जस्ट उसके बगल पे हमारा स्विमिंग पूल रहेगा, साथ में डीजे नाइट का प्रोग्राम है। बस बोला जाए तो एक सबसे पहले सबसे ज्यादा एडवेंचरस चीज है हमारे लिए 16 किलोमीटर का रिवर राफ्टिंग। सो मिलते हैं ऋषिकेश में। सो गाइस, हम लोग अपने रिजॉर्ट के लिए निकल चुके हैं। But then you walk on by.
Yeah. No. No.